वेलकम बैक टू कॉस्टी चैनल। आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू उपाय लाई हूँ जो कि दादी नानी के समय से चला आ रहा है, जिसे खाने से पुरानी माइग्रेन की दर्द, जिन्हें खांसी जुकाम या बलगम रहता है, या जो बच्चे लैपटॉप पर काम करते हैं उनके लिए ये रामबाण औषधि है। ये 150 ग्राम सूखा नारियल लिया है। ध्यान रखना है हमें सूखा नारियल ही लेना है। 50 ग्राम खसखस, इसे इंग्लिश में पॉपी सीड बोलते हैं। 10 ग्राम सफ़ेद मिर्च और 50 ग्राम बादाम लिए हैं। सबसे पहले नारियल के गोले को इस तरीके से रख कर देखें। जिस साइड से ये लुढ़कता है वहाँ पर हमें इसे नहीं काटना है। दूसरी साइड से काटने के लिए यहाँ पर चाकू का निशान लगा लें और जो छोटे से टुकड़े को निशान लगाया है अब इसे काट लें। अब कटे हुए टुकड़े को हमें नहीं फेंकना है। जब हम गोले के अंदर सामग्री को भर देंगे उसके बाद इसी टुकड़े को ऊपर रखकर बंद करना है। अब आप अंदर से देख लें, नारियल का गोला जो है बिल्कुल ठीक है, फंगस तो नहीं लगी है। अब एक कटोरी में रखकर खसखस को इसके अंदर भर देना है। ये कटोरी मैंने इसलिए नीचे रखी है क्योंकि खसखस के दाने जो हैं छोटे छोटे होते हैं और वो बाहर गिरते हैं। उन्हें हम बाद में गोले के अंदर ही डाल देंगे। खसखस हमारे लिए बहुत ही गुणकारी है। जिनकी हड्डियों में कट कट की आवाज़ आती है या जिन्हें नींद ना आती है उनके लिए भी खसखस बहुत ही फ़ायदा करती है। जो साइड में खसखस गिरी है आप उसे गोले के अंदर डाल दें और जो कटोरी के अंदर गिरी है उसे भी गोले के अंदर डाल दें। अब इसके अंदर बादाम को डाल दें। अगर आपके पास मामरा बादाम है तो आप उन्हें भी डाल सकते हैं। देखिए सारे बादाम को डाल दिया है। अब कटे हुए टुकड़े को इस तरीके से रखकर बंद कर देना है और इसे अच्छी तरह से प्रेस करना है ताकि ये खुले ना। फ्लेम ऑन करके कढ़ाई गैस पर रख दी। ये 1 लीटर दूध लिया है। ये भैंस का दूध है। अगर आपके पास गाय का दूध है तो आप उसे यूज़ करें। फुल आंच पर दूध को बॉईल कर लेना है। दूध उबलने लगा है। अब नारियल के गोले को कढ़ाई के अंदर रखना है। तो ध्यान रखना है जहाँ से छोटा सा टुकड़ा कट किया था उसे ऊपर की साइड रखना है और सिम आंच पर इसे 45 मिनट्स तक पकाना है। अभी तो हम नारियल के गोले को दूध में पका रहे हैं, लेकिन मैं आपको बताती हूँ, मेरे नानी जब रात को चूल्हे की आग बिल्कुल बंद हो जाती थी और गरम राख के अंदर इस गोले को रख देते थे और सुबह उठकर निकाल कर देखते थे तो खसखस और बादाम अच्छी तरह से पके होते थे, तो वो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता था। नारियल को पकते हुए आधा घंटा हो चुका है और आप देख रहे होंगे जो 1 लीटर दूध था वो थोड़ा कम हो चुका है। और देखिए ये जो दूध पकता हुआ नारियल के चारों तरफ किस तरीके से आ रहा है और नारियल जो है बहुत ही अच्छी तरह से पक रहा है। आप चाहें तो इसमें एक और नारियल डालकर भी इस तरीके से पका सकते हैं। पैंतालीस मिनट हो चुके हैं। नारियल जो है अच्छी तरह से पक चुका है और दूध देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है। और जो ये साइड की मलाई है इसे भी निकाल लेना है। अब गैस को बंद कर देना है और जो ये नारियल का गोला है आप पहले निकाल सकते हैं या गरम लगता हो तो आप दूध पहले निकाल दें फिर नारियल को निकाल लें। मैंने इसे पहले ही निकाल लिया है। और जो ये बचा हुआ दूध है इसके अंदर आप चीनी डालकर ऐसे भी पी सकते हैं या इसकी रबड़ी बनाकर या खीर बनाकर भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। नारियल ठंडा हो चुका है। अब इसकी मलाई को हाथ से साफ कर लें और जो ये टुकड़ा कट करके लगाया था अब इसे निकाल दें।
अब मैं आपको नारियल को काट कर दिखाती हूँ। देखिए जो इसके अंदर बादाम और खसखस है वो अच्छी तरह से पक चुकी है। आप देख रहे होंगे जो ये बादाम के टुकड़े हैं टूटकर अलग हो गए हैं और खसखस भी बहुत ही अच्छी तरह से पक चुकी है। अब जो ये नारियल है इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। अगर आप चाहें तो कद्दूकस भी कर सकते हैं। नारियल को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब सबसे पहले मिक्सी में सफ़ेद मिर्ची को ग्राइंड करना है। ये सफ़ेद मिर्च जो है हमारी आँखों के लिए बहुत ही फ़ायदा देती है। सफ़ेद मिर्च का पाउडर बना लिया है। अब इसके अंदर बादाम, खसखस और नारियल के कटे हुए टुकड़ों को ग्राइंड करना है। देखिए मिक्सचर बनकर तैयार हो गया है। अब इस मिक्सचर को बाउल में निकाल लेना है। ये धागे वाली मिश्री ली है। आप भी धागे वाली मिश्री का ही यूज़ करें। ये आँखों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अब इसके अंदर से सारे धागों को निकाल देना है और मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। देखिए मैंने मिश्री का पाउडर बना लिया है। अब इसे मिक्सचर के अंदर मिक्स करना है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। ये मैंने 100 ग्राम मिश्री ली थी। अब आप इस मिक्सचर को एक जार में रख लें और 1 महीने तक इसे खा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो 2 नारियल भी बॉईल कर सकते हैं। 15 साल से नीचे वाले बच्चों के लिए आप 1 चम्मच और 1 गिलास दूध का दें और 15 साल से ऊपर वाले बच्चों या बड़ों के लिए 2 चम्मच और 1 गिलास दूध का दें। अगर आप इसका सेवन रात के समय करते हैं तो बहुत ही फ़ायदा करता है, या सुबह आप खाली पेट लें। इसे आप भी ज़रूर बनाकर ट्राई करें, बहुत ही फ़ायदेमंद है। वीडियो कैसी लगी मुझे लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर पहली बार देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। थैंक यू।